गाइस, आप लोग हमारे N.K.S ब्लॉग्स में स्वागत है। आप लोग हमारे N.K.S ब्लॉग्स में बने रहिए और लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। वीडियो को लास्ट तक और अंत तक देखिए, वीडियो पूरा देखिए। गाइस, आप लोग देख सकते हैं आजकल कोरोना वायरस लेके स्टेशन पे आदमी का ज़्यादा भीड़ नहीं रहता है। अरे हम सफ़र है, सुपर हम सफ़र है, ये सहरसा से सीधा बांद्रा होकर जाती है। आप लोग देख सकते हैं कितना नज़ारा, क्या नज़ारा है।
ऐसे लग रहा है सर। पानी बहुत है।